Hello everyone. In this video, I am going to tell you about cultural materialism. Marvin Harris. Marvin Harris gave the concept of cultural materialism, and here are some books written by him: The Nature of Cultural Things, Rise of Anthropological Theory, Culture, Man and Nature, An Introduction to General Anthropology, Cows, Pigs, Wars and Witches, The Riddles of Culture, Cannibals and Kings, The Origin of Cultures, Cultural Materialism, The Struggle for a Science of Culture, America Now, The Anthropology of a Changing Culture, Food and Evolution Towards a Theory of Human Food Habits, Our Kind, Who We Are, Where We Came From, and Where We Are Going. And next book is Theories of Culture in Postmodern Times. This was the last book written by him. So these are the books written by Marvin Harris, and in these books he gave the concept of cultural materialism, emic and etic approach. Marvin Harris was an American anthropologist. He belonged to New Ethnography, and his approach was nomothetic, that is law giving, which means to discover general social laws. According to him, collected data must be such that may be cross culturally compared. तो उन्होंने इसलिए डिस्क्रिप्टिव जो अप्रोच होता है आइडियोग्राफिक उसको क्रिटिसाइज किया एंड दीज टू टर्म्स दैट इज नोमोथेटिक एंड आइडियोग्राफिक वी आर गिवन बाय रैटक्लिफ ब्राउन नोमोथेटिक मींस टू डिस्कवर जनरल सोशल लॉज इट इज लॉ गिविंग अप्रोच एंड आइडियोग्राफिक और डिस्क्रिप्टिव मींस डिस्क्रिप्शन इन पर्टिकुलर टर्म्स तो मार्विन हैरिस का जो अप्रोच था दैट वॉज नोमोथेटिक एंड ही सेड दैट कलेक्टेड डेटा मस्ट बी cross-culturally compared. He introduced the concept of cultural materialism and which was influenced by Karl Marx and Friedrich Engels' evolutionary theory of materialism. Karl Marx's theory of materialism is also known as Hegelian dialectics or historical materialism. और तो Friedrich Engels और Karl Marx ने जो cultural materialism की theory दी थी उसी को follow करते हुए जो Marvin Harris ने concept या cultural materialism का and they put more emphasis on impact of material culture on human behavior than human mind or human thought process. तो उन्होंने माना कि जो material culture होता है उसका ज़्यादा impact पड़ता है human behavior पर बजाय human mind या human thought process के. और neo-realists and postmodernists also favor cultural materialism और उन्होंने भी इस idea को follow किया favor किया थर्ड इज सुपर स्ट्रक्चर Infrastructure is the basis of all societies. On which structure and superstructure depends. All three are interrelated, and change in infrastructure results in change in structure and superstructure respectively. So, if infrastructure changes, structure and superstructure also changes. Infrastructure shows relation of culture with environment. Means environment ki upar dependency hoti hai infrastructure ki. और एनवायरनमेंट प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर इन डेवलपमेंट ऑफ कल्चर एंड सोसाइटी तो एनवायरनमेंट पर ही डिपेंड करता है कल्चर एंड सोसाइटी का डेवलपमेंट एंड इवोल्यूशन एंड दिस वाज द आइडिया ऑफ कल्चर मटेरियलिज्म गिवन बाय मार्विन हैरिस अकॉर्डिंग टू हिम ऑल सोसाइटीज एंड कल्चर कंसिस्ट ऑफ थ्री पार्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर द बेसिस ऑफ ऑल सोसाइटीज एंड कल्चर Then second is the structure or you can say social structure and the third is superstructure. तो जो reproduction और production होता है ये infrastructure को बनाता है means infrastructure consists of production and reproduction. Production you can say इसमें different economies आ सकती हैं production में जैसे कि early societies होती थी वो hunting gathering societies होती थी then fishing hunting societies आई then जो ये पास्टोरल इकोनॉमी पे बेस्ड हुई सोसाइटी देन एग्रीकल्चर का जन्म हुआ एंड मार्केट इकोनॉमी का डेवलपमेंट हुआ तो इस तरह डिफरेंट जो मींस इकोनॉमीज हैं
उसके आधार पर ही जो हमारे स्ट्रक्चर और सुपरस्ट्रक्चर डिपेंड करता है किसी भी समाज का, तो जो आधार होता है समाज का वो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है। इंफ्रास्ट्रक्चर में मुख्य जो आते हैं वो प्रोडक्शन आता है, जिसमें कि उत्पादन होता है और रिप्रोडक्शन होता है। तो रिप्रोडक्शन में मेटिंग बिटवीन अ मेल एंड फीमेल, एंड ये जो है इससे जो जुड़े हुए इंस्टीट्यूशंस होते हैं वो ही स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करते हैं, जिसमें कि फैमिली मैरिज एंड किनशिप आते हैं। तो रिप्रोडक्शन एंड प्रोडक्शन मीन्स ह्यूमन सर्वाइवल एग्जिस्टेंस के लिए, समाज के लिए। तो ह्यूमन सर्वाइवल एग्जिस्टेंस के लिए एनवायरनमेंट बहुत जरूरी है, और एनवायरनमेंट से जो उसको फूड मिलता है उसके लिए वो प्रोडक्शन करता है। तो प्रोडक्शन एंड रिप्रोडक्शन, दीज आर टू बेसिस ऑफ द एनी सोसाइटीज एंड कल्चर, एंड दीज टू कंसिस्ट दे मेक टूगेदर इंफ्रास्ट्रक्चर। तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर बनाते हैं। और प्रोडक्शन में आपका डिफरेंट इकोनॉमीज आ सकती है, जिसमें कि एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी जो है मुख्य होती है, और रिप्रोडक्शन दूसरा बेसिक फैक्टर होता है इंफ्रास्ट्रक्चर का। एंड ये आगे बढ़कर स्ट्रक्चर बनाते हैं। स्ट्रक्चर में आपके टू टाइप्स ऑफ मीन्स जो मार्विन हैरिस ने स्ट्रक्चर को दो में डिवाइड किया, पॉलिटिकल इकोनॉमी एंड डोमेस्टिक इकोनॉमी में। तो डोमेस्टिक इकोनॉमी में हमारे डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस आते हैं, जिसमें कि किनशिप फैमिली मैरिज आता है, और जो रिप्रोडक्शन को सपोर्ट करते हैं। और पॉलिटिकल इकोनॉमी में हमारे डिफरेंट ऐसे इंस्टीट्यूशंस आते हैं जो प्रोडक्शन, लेबर वर्क और जो हायरार्की है, क्लास हायरार्की है, कास्ट के आधार पर, या पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन मीन्स इन ऑर्डर टू मेक द सोसाइटी इन ऑर्डर एंड टू कंट्रोल एवरीथिंग, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन रखने के लिए पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन का जन्म होता है। तो इस तरह स्ट्रक्चर का जन्म होता है, एंड विच इज बेस्ड ऑन इंफ्रास्ट्रक्चर। तो स्ट्रक्चर में दो आ गए, पॉलिटिकल एंड डोमेस्टिक इकोनॉमी। देन थर्ड इज द सुपर स्ट्रक्चर, एंड दीज टू दे आर टू टाइप्स ऑफ सुपर स्ट्रक्चर, बिहेवियरल सुपर स्ट्रक्चर एंड मेंटल सुपर स्ट्रक्चर। मेंटल सुपर स्ट्रक्चर में आपके मैजिक, रिलीजन, ये सभी आते हैं, एंड बिहेवियर सुपर स्ट्रक्चर में आर्ट आता है, स्पोर्ट्स आते हैं। तो अपने फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने के लिए, अपने आइडियाज को एक्सप्रेस करने के लिए जो है हम इन चीज़ों की मदद लेते हैं, जिसमें कि आर्ट और ये स्पोर्ट्स, या लीजर के लिए स्पोर्ट्स या दूसरी चीज़ें करते हैं। तो इस तरह बिहेवियर सुपर स्ट्रक्चर होता है, एंड मेंटल सुपर स्ट्रक्चर होता है जिसमें रिलीजन मैजिक आता है, जिसमें कि उनको साइकिक सपोर्ट मिलता है गॉड के में बिलीव करने से। तो बिलीव इन गॉड या बिलीव इन अनसीन स्पिरिट, फेथ इन गॉड, और उससे जो मेंटल एंड साइकिक सपोर्ट मिलता है। तो ये सारा कुछ डिपेंड करता है आपके स्ट्रक्चर पर, और स्ट्रक्चर डिपेंड करता है इंफ्रास्ट्रक्चर पर। तो ऑल थ्री आर इंटर रिलेटेड टू ईच अदर, एंड इफ इंफ्रास्ट्रक्चर चेंजेस देन स्ट्रक्चर एंड सुपरस्ट्रक्चर विल ऑल्सो चेंज। सैक्रेड काउज इन इंडिया एंड पिग्स एज अबोमिनेट एनिमल। इन हिज बुक काउज, पिग्स, बॉल्स एंड विचेस, द रिडल्स ऑफ कल्चर, कैनिबल्स एंड किंग्स, ओरिजिन ऑफ कल्चर्स एंड फूड एंड एवोल्यूशन टुवर्ड्स अ थ्योरी ऑफ ह्यूमन फूड हैबिट्स, उन्होंने डिफरेंट फूड के बारे में बात की और उनके एवोल्यूशन के बारे में बात की। तो इंडिया में वो कल्चर मेटरिज्म की थ्योरी को समझाते हैं, उन्होंने समझाया कि कैसे जो है वो काउज, सैक्रेड काउज के रूप में ये जो कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ, और पिग्स को क्यों हम एबोमिनेट मानते हैं इस्लाम। तो इस तरह जो है उन्होंने बताया कि काऊ, जैसा कि हमारे फील्ड में मीन्स एग्रीकल्चर में बहुत सपोर्ट करते हैं, और ये ग्रेजिंग एनिमल होते हैं जो घास खाते हैं, ये र्यूमिनेंट्स होते हैं, और ये मीट और मिल्क दोनों देते हैं, और जो एग्रीकल्चर लैंड के लिए, जो उपजाऊ बनाने के लिए जो उर्वरक या जो खाद कहते हैं उसको, फर्टिलाइजर्स, बायो फर्टिलाइजर, वो भी गाय के गोबर से मिलता है। तो इस तरह गाय हमारे लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट, उपयोगी एनिमल होती है। तो इसी से उन्होंने माना मार्विन हैरिस से, क्योंकि ये प्रोडक्शन में हमारे हेल्प करती है, हमारे समाज को, हमारे सोसाइटी को, जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है उसमें गाय का बहुत अहम रोल है, और इसीलिए लोगों ने धीरे धीरे गाय को पूजना शुरू कर दिया होगा, कि गाय की किलिंग को प्रोहिबिट किया और इनको पूजा गया एज ए मदर, गॉडेस एंड मदर। सो ये जो कॉन्सेप्ट सैक्रेड काउज का डेवलप हुआ,
मार्विन हैरिस का मानना था कि जो मटेरियल कल्चर है वो हमारे ह्यूमन बिहेवियर को कैसे इफेक्ट करता है, कैसे इंपैक्ट करता है, और हमारी जो बिलीव्स होती हैं वो कैसे जुड़ी रहती हैं। तो यहाँ पर भी आप इंफ्रास्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर और सुपरस्ट्रक्चर को देख सकते हैं कि कैसे इंफ्रास्ट्रक्चर में काऊ का क्या अहम रोल है हमारे प्रोडक्शन में, एग्रीकल्चर में, एग्रीकल्चर इकोनॉमी में, जो इंडियन एग्रीकल्चर इकोनॉमी में खासकर काउस का क्या रोल है, और ये कैसे कितना प्रोडक्टिव होती है, ये हमारे एग्रीकल्चर फील्ड में भी हेल्प करते हैं काऊ एंड ऑक्सन। और जो इनका मीट होता है या इनका जो मिल्क होता है, और डिफरेंट इनके जो गोबर या मूत्र से भी जो फर्टिलाइजर्स हम लोग बनाते हैं, या डिफरेंट मेडिसिन में भी गाय का यूज़ होता है। तो इस तरह गाय हमारे लिए कितनी उपयोगी है, यूजफुल होती है, एसेंशियल होती है हमारे लाइफ के लिए, और इसलिए धीरे धीरे उनके प्रति रिवरेंस पैदा हुआ होगा, उनको हमको प्रिजर्व मीन्स कंजर्व करने की बात आई होगी कि नेचर का पार्ट है और इन्हें हमको बचा कर रखना है। तो इस तरह की पूजा से ये जुड़ा हमारा जो कॉन्सेप्ट है, और इस तरह सैक्रेड काउस जो कॉन्सेप्ट का हमारा जन्म हुआ कि हमारी जो सिंबॉलिक जो हमारी बिलीफ है रिलीजन से जुड़ गया कि काऊ को हम कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, और काऊ हमारे क्योंकि काऊ को हमारे लिए एज ए मदर हमने उनको पूजना शुरू कर दिया, और इस तरह इंडियन कल्चर में काऊ का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो कल्चरल मटेरियलिज्म के सहायता से उन्होंने मार्विन हैरिस ने इस कॉन्सेप्ट को समझाया कि कैसे काऊ का इवोल्यूशन हुआ फ्रॉम मींस एग्रीकल्चर में एक एनिमल के रूप में, बाद में फिर वो एक सैक्रेड एनिमल के रूप में कैसे काऊ का इवोल्यूशन हुआ। तो इस तरह उन्होंने काऊस, पिग्स, बॉयज एंड विचेस में अपने इस कॉन्सेप्ट को समझाया। इसी तरह उन्होंने पिग्स को बताया कि पिग्स व्हाई पिग्स आर एबोमिनेट एनिमल्स, बिकॉज वो गंदे स्थानों में रहते हैं, रिमिनेंट्स नहीं होते हैं, वो कट को च्यू नहीं करते हैं, और वो ह्यूमन के साथ कम्पीट करते हैं फॉर लैंड, और ये प्रोडक्टिव इकोनॉमी में हमारे इनकी ज़्यादा हेल्प नहीं होती है, ये हमारी इकोनॉमी में उतनी ज़्यादा हेल्प नहीं कर पाते हैं जिस तरह जितना काऊ से हमें हेल्प होती है, और ये फ्रूटफुल नहीं होता हमारे लिए, इतना यूजफुल नहीं होते, इसीलिए ये एबोमिनेट एनिमल्स की कैटेगरी में आते हैं। तो दिस वॉज द आइडिया ऑफ मार्विन हैरिस फॉर दीज टू एनिमल्स, his book Cows, Pigs, Birds and Witches. Other two books are also related with the food habits and food evolution theories. Observation oriented research. तो जो मार्विन हैरिस का जो रिसर्च जो उनकी थ्योरी थी एथनोग्राफिक रिसर्च की, दैट वाज और ऑब्जर्वेशन ओरिएंटेड, एंड क्लकहॉर्न की जो एक्शन ओरिएंटेड रिसर्च का जो अप्रोच था उसको उन्होंने क्रिटिसाइज किया। क्लकहॉर्न ने अपनी बुक मिरर फॉर मैन इन 1949 ही प्रपोज दैट एक्टर, उन्होंने एक्टर ओरिएंटेड रिसर्च के लिए उस पर फोकस किया, एंड ही स्टेटेड दैट फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एन एंथ्रोपोलॉजिस्ट शुड बी टू रिकॉर्ड द इवेंट्स एज सीन बाय द पीपल देमसेल्व्स। तो क्लकहॉर्न का मानना था कि जब भी कोई एंथ्रोपोलॉजिस्ट फील्ड में जाता है तो जो वहाँ के नेटिव पीपल्स होते हैं, वहाँ के जो लोग होते हैं, उनके द्वारा वो इवेंट्स या कोई कल्चर इवेंट्स या कोई भी प्रोसेस होती है, रिचुअल होती है, वो जैसा देखते हैं उसको ही रिकॉर्ड करना चाहिए एंथ्रोपोलॉजिस्ट को, उसका खुद का अपना अप्रोच नहीं होना चाहिए। तो उन्होंने एमिक अप्रोच की बात की थी, क्लकहॉर्न ने एमिक अप्रोच की बात की थी कि द रेस्पॉन्सिबिलिटी, द फर्स्ट रेस्पॉन्सिबिलिटी एंथ्रोपोलॉजिस्ट टू रिकॉर्ड द इवेंट्स एज सीन बाय द पीपल देमसेल्व्स, मींस लोग जैसा खुद देखते हैं किसी भी इवेंट को होते हुए या उसके बारे में जो विचार रखते हैं किसी भी कल्चरल प्रोसेस की, उसको एंथ्रोपोलॉजिस्ट को रिकॉर्ड करना चाहिए। एंड दिस अप्रोच ऑफ क्लकहॉर्न इज वॉज नोन एज एक्टर ओरिएंटेड रिसर्च इन हिज बुक मिरर फॉर मैन। And this idea of Clockhorn was criticized by Marvin Harris in his book Nature of Cultural Things in 1964. And he proposed observation-oriented research. Actor-oriented research को उन्होंने criticize किया और उन्होंने propose किया observation-oriented research को. And he viewed that the first responsibility of an anthropologist is to set down the events as seen by him or her.
तो अप्रोच ऑफ मार्विन हैरिस वॉज एटिक अप्रोच, उन्होंने एटिक अप्रोच को फेवर किया और उन्होंने कहा कि जब भी कोई फील्ड में एंथ्रोपोलॉजी चाहता है तो उसकी पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होनी चाहिए कि वो खुद किसी भी इवेंट्स को जैसा देखता है होते हुए उसको उसी फॉर्म में रिकॉर्ड कर लेना चाहिए. एंड टू सपोर्ट दिस ही गेव द कॉन्सेप्ट ऑफ एक्टोनिम्स, दैट इज विजिबल बिहेवियर. मीन्स जो भी बिहेवियर आपको दिखाई देता है होते हुए लोगों के द्वारा, वहाँ के नेटिव्स के द्वारा होते हुए दिखाई देता है, वो एंथ्रोपोलॉजिस्ट को एज सच रिकॉर्ड कर लेना चाहिए. एंड ही व्यूड बॉडी मूवमेंट्स एज नॉन डिस्प्यूटेबल यूनिट ऑफ ऑब्जर्वेशन एंड अ नॉन वर्बल बिहेवियर. तो ही क्रिटिसाइज द लैंग्वेज, जो लैंग्वेज या वर्बल इंफॉर्मेशन को एमिक अप्रोच में हम यूज करते हैं या एक्टर इंटरटिसेस में हमको डिस्क्रिप्टिव जो हम अप्रोच होता है, दैट उनका आइडिया था नोमोथेटिक अप्रोच का, और वो ऑब्जर्वेशन ओरिएंटेड रिसर्च को ज़्यादा फेवर करते थे, जबकि अदर एंथ्रोपोलॉजिस्ट दे फेवर द एक्शन ओरिएंटेड रिसर्च, एमिक अप्रोच. एंड मार्विन हैरिस वांट्स टू टेक द क्लियर एंड डी पर्सनलाइज्ड डेटा एंड व्यू दैट लैंग्वेज एंड वर्बल बिहेवियर, वर्बल इंफॉर्मेशन इज ऑफन नॉट क्लियर. तो उन्होंने माना क्योंकि लैंग्वेज डिफर करती है फ्रॉम सोसाइटी टू सोसाइटी, और उसमें जो हम किसी भी चीज़ का इंटरप्रिटेशन करते हैं वो अक्सर क्लियर नहीं होता है. लोग जो बताते हैं हमें वो एंथ्रोपोलॉजिस्ट कुछ और भी लिख सकते हैं, तो इसलिए इस पे हमें उतना बेस नहीं होना चाहिए. हमें उनके विजिबल बिहेवियर को एज सच लिखना चाहिए क्योंकि ये नॉन डिस्प्यूटेबल यूनिट ऑफ ऑब्जर्वेशन होता है. बॉडी मूवमेंट्स या आर द नॉन डिस्प्यूटेबल यूनिट्स ऑफ ऑब्जर्वेशन एंड दीज आर द नॉन वर्बल बिहेवियर. अकॉर्डिंग टू हिम डिपेंडेंस ऑन एक्टर्स व्यूज or information regarding the culture of society is not good for the researchers, as actors themselves not know the meaning or the purposes behind their behavior or actions. तो उन्होंने ऐसा क्यों कहा कि एक्टर ओरिएंटेड रिसर्च नहीं होना चाहिए, उसके बजाय ऑब्जर्वेशन ओरिएंटेड रिसर्च होना चाहिए, क्योंकि उनका मानना था कि जो एक्टर्स हैं, मीन्स जो नेटिव पीपल्स हैं, जो किसी कल्चरल प्रोसेस या इवेंट्स को करते होते हैं, वो खुद नहीं जानते कि उसके पीछे का मीनिंग या उसके पीछे का लॉजिक क्या है, क्यों वो ऐसा कर रहे हैं. तो अक्सर कई बार वो गलत इंफॉर्मेशन दे देते हैं और वो जो बताते हैं वो उसके अलावा वो कुछ और भी करते हैं. तो व्हाट दे से एंड व्हाट दे डू, इसमें डिफरेंस होता है. और जबकि एंथ्रोपोलॉजिस्ट जो वो कहते हैं उनको रिकॉर्ड करता है और उसका जो इंटरप्रिटेशन होता है उसमें डिफरेंस आ सकता है लैंग्वेज में, क्योंकि वर्बल इंफॉर्मेशन हमेशा क्लियर नहीं होती है. तो इसीलिए उन्होंने, मार्विन हैरिस ने एक्टर ओरिएंटेड रिसर्च को क्रिटिसाइज करते हुए ऑब्जर्वेशन ओरिएंटेड रिसर्च को प्रपोज किया. ही गेव द कॉन्सेप्ट ऑफ एक्टोनिम्स इन हिज बुक नेचर ऑफ कल्चरल थिंग्स इन 1964, एंड अकॉर्डिंग टू हिम द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ बिहेवियर इज टर्म्ड एज एक्टोन्स. एक्टोन्स आर द जस्ट विजिबल बिहेवियर. जो आप जस्ट जो किसी भी चीज को होते हुए देखते हैं तो उसमें जो विजिबल बिहेवियर जो आप देखते हैं उसी को हम एक्टोन्स कहते हैं. एंड एक्टोनिम्स आर द रिपीटेटिव एक्टोन्स. एक्टोनिम्स जो होते हैं वो सेट ऑफ रिपीटेटिव एक्टोन्स होते हैं. एंड एक्टोन कंस्टिट्यूट्स द बॉडी पार्ट प्लस बॉडी मोशन प्लस एनवायरमेंटल इफेक्ट. एंड ही रिकॉर्डेड 22 एक्टोनिम्स आउट ऑफ विच 4 आर लिस्टेड हियर. उन्होंने 22 टोटल एक्टोनिम्स की बात की थी जिसमें से चार यहाँ पर है. फर्स्ट इज पिकअप. पिकअप में हैंड बॉडी पार्ट यूज होता है. एंड द बॉडी मोशन इज हैंड इनिवेट्स व्हाइल फिंगर्स ग्रास्प. हैंड उठता है और जो उंगलियाँ होती हैं वो पकड़ती हैं पिक करने के लिए, और ऑब्जेक्ट रेज्ड होता है. ये एनवायरमेंटल इफेक्ट होता है. ठीक इसी तरह ड्रिंक में माउथ बॉडी पार्ट यूज होता है. माउथ ओपन करता है एंड ड्रिंक जो है वो लिक्विड जो होता है वो डिसअपीयर कर जाता है माउथ में. इसी तरह पुश है जिसमें कि हैंड यूज होता है. पुल में भी हैंड यूज होता है. पुश में हैंड मूव्स अवे फ्रॉम द बॉडी विथ फिंगर्स ओपन, एंड पुल में हैंड मूव्स टुवर्ड्स द एक्टर और टुवर्ड्स द बॉडी व्हाइल फिंगर्स ग्रास्प. पुश में ऑब्जेक्ट मूव अवे फ्रॉम द बॉडी, क्योंकि हम जब ढकेलते हैं तो कोई चीज हमसे दूर जाती है, और पुल में हमारी तरफ आती है. ऑब्जेक्ट मूव्स टुवर्ड द बॉडी. तो ये विजिबल बिहेवियर की बात करते हैं मार्विन हैरिस की, जस्ट फिजिकल बिहेवियर जिनको एक्टोन्स कहा जाता है. और एक्टोन्स मिलकर, एक्टोनिम जो होते हैं वो बॉडी पार्ट बॉडी मोशन एंड एनवायरमेंटल इफेक्ट मिलकर बनाते हैं.
एक्टोनिम्स या एक्टोन चेन्स में क्या क्या होता है? एपिसोड्स होते हैं, एक्टोन चेन्स होते हैं, एपिसोड्स, मोड्स, नोडल चेन्स, सीन, सीरियल्स, नोमोक्लोन्स, पैराक्लोन्स, पैराग्रुप, नोमोक्लोनिक टाइप्स, फार्माक्लोनिक टाइप्स, फार्माक्लोनिक सिस्टम, फार्माक्लोनिक सुपर सिस्टम्स एंड दिस टूगेदर मेक अ कल्चरल बिहेवियर. तो दिस अप्रोच और दिस थ्योरी ऑफ कॉन्सेप्ट ऑफ एक्टोनिम्स इज नोन एज एटॉमिक अप्रोच थ्योरी कहा गया है इसको. मार्विन हैरिस के द्वारा दिया गया था 1964 में नेचर ऑफ कल्चर थिंग्स बुक में. एंड दिस कॉन्सेप्ट इज नोन एज एटॉमिक थ्योरी और एटॉमिक अप्रोच कॉन्सेप्ट. एटिक एंड एमिक अप्रोच. मार्विन हैरिस फेवर्ड एटिक ओवर द एमिक. मार्विन हैरिस का जो अप्रोच था वो एटिक को ज़्यादा फेवर करते थे एमिक के बजाय. तो लेकिन बाद में उन्होंने कहा कि जो रिसर्चेस होती हैं सोशल रिसर्चेस में हम एमिक और एटिक दोनों को ही अप्लाई कर सकते हैं. ही गेव द कॉन्सेप्ट ऑफ एमिक एंड एटिक अप्रोच इन हिज बुक राइज ऑफ एंथ्रोपोलॉजिकल थ्योरी इन 1968 एंड दीज टू टर्म्स वर फर्स्ट कॉइन्ड बाय केनेथ पाइक. ही वॉज अ लिंग्विस्ट एंड ही टुक दीज वर्ड्स फ्रॉम द लास्ट पार्ट ऑफ द वर्ड फोनेमिक एंड फोनेटिक. दीज टू टर्म्स फोनेमिक एंड फोनेटिक दीज आर द लिंग्विस्टिक टर्म्स. Phonetic means the physical and physiological description of all speech sounds produced by human speech organs. Universally applied as human speech organs are same everywhere. तो phonetic जो है वो universally applied होता है क्योंकि जो human speech organs हैं वो same हैं. जिससे कि हम speech निकालते हैं जो sound निकलती है वो हर जगह सभी races में same है human speech organs. और इसीलिए इनको यूनिवर्सली हम अप्लाई करते हैं फोनेटिक को. जो स्पीच साउंड्स होते हैं वो सबके लिए सेम होते हैं. तो फिजिकल एंड फिजियोलॉजिकल डिस्क्रिप्शन जो होता है स्पीच साउंड्स का ह्यूमन स्पीच ऑर्गन्स के द्वारा उसी को हम फोनेटिक कहते हैं. फोनेमिक क्या होता है? स्टडी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ साउंड्स इन डिफरेंट लैंग्वेजेस. ये वेरी करता है बिकॉज जो हर सोसाइटी का अपना अपना लैंग्वेज होता है, हर कल्चर देश का भी अपनी अपनी लैंग्वेजेस होती हैं. यहाँ तक कि रीजन वाइज भी लैंग्वेज वेरी करती हैं. तो इस तरह जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ साउंड्स का जब हम स्टडी करते हैं डिफरेंट लैंग्वेजेस देन इट इज नोन एज फोनेमिक. स्पेसिफिकली अप्लाइड होता है क्योंकि ये यूनिवर्सली अप्लाइड नहीं है. फोनेटिक इज यूनिवर्सली अप्लाइड बिकॉज ह्यूमन स्पीच ऑर्गन्स आर सेम एवरीवेयर व्हाइल द फोनेमिक इज स्पेसिफिकली अप्लाइड बिकॉज लैंग्वेज वेरीज फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर एंड साउंड कॉम्बिनेशन एंड डिस्टिंक्टिव डिफरेंसेज आर यूनिक फॉर एवरी लिंग्विस्टिक ग्रुप्स. किसी भी लिंग्विस्टिक ग्रुप के लिए जो डिफरेंट लिंग्विस्टिक ग्रुप हैं उनके अपने अपने यूनिक साउंड कॉम्बिनेशन एंड डिस्टिंक्ट डिफरेंसेज होते हैं. फॉर एग्जाम्पल इंग्लिश एस लेटर्स होता है इंग्लिश में, हिंदी में उसे स कहते हैं. इंग्लिश में एस, इन हिंदी इट इज प्रोनाउंस एज स, स साउंड. इन बांग्ला देयर इज नो स, हिंदी की तरह उनके पास स नहीं है, इसी स को वो श कहते हैं. मीन्स अगर सुभाष होगा तो शुभाष बोलेंगे, शुभाष. सरिता मीन्स शरिता. तो इस तरह अ का साउंड आता है और श निकलता है, श और ओ किसी भी साउंड के साथ. आनंदिता आनंदिता बोलेंगे और स को श बोलेंगे हमेशा. उनके पास स श श तीन जो लेटर्स हिंदी में हैं डिफरेंट, जो डिफरेंट टाइप ऑफ श के लिए यूज होते हैं वो बांग्ला में नहीं है. बांग्ला है, बांग्ला स्क्रिप्ट ओनली श. तो इस तरह जो प्रोनाउंसिएशन या साउंड के आधार पर वैरी करता है डिफरेंट लैंग्वेजेस में. फोन्स जो होते हैं दीज आर द यूनिट ऑफ फोनेटिक्स. तो ये यूनिट होते हैं फोनेटिक्स के. फोन्स मीन्स स्पीच साउंड्स एंड फोनीम्स जो होते हैं दीज आर द सेट ऑफ साउंड्स एंड दीज आर द यूनिट ऑफ फोनेमिक्स और फोनोलॉजी. फोनेमिक इज ऑल्सो नोन एज फोनोलॉजी मीन्स स्टडी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ साउंड्स. एवरी लैंग्वेज हैज अ डिफरेंट फोनीम. द फोनीम बी इन फ्रेंच इंग्लिश एंड हिंदी फोनीम इज प्रोनाउंस डिफरेंटली. मीन्स यही बी जो फोनीम है ये फ्रेंच में बे बोलते हैं. बी इज प्रोनाउंस्ड एज बे, इन साउंड बे निकलता है. इन इंग्लिश वी यूज बी, इन फ्रेंच इट इज बे, बी ई बे बोलते हैं एंड हिंदी इट इज ब, ब फोनीम. तो इट प्रोनाउंस डिफरेंटली. दे आर ऑल टुगेदर 44 फोनीम्स इन टोटल इन इंग्लिश लैंग्वेज एंड इन फ्रेंच. इन जर्मन मदर इज प्रोनाउंस्ड एज मोटर एंड
Mutha and father is water. तो father is water and mother is Mutha. तो ये जो means उनके पास ये जो th के लिए हम यहाँ पे mother हिंदी में भी अगर हम बोलेंगे तो द हमारे पास है m o t h e r है तो mother हम इसको बोल सकते हैं पर जर्मन में इसको मुठा कहते हैं तो उनके पास ये वाले साउंड्स नहीं है मुठा कहते हैं इसको और फादर को वो वाटर कहते हैं वाटर तो जर्मन में टी एच इज प्रोनाउंस लाइक टी हियर एम ओ टी एच ई आर हियर टी एच इज प्रोनाउंस एज टी एंड वर्ड्स लाइक द देयर एंड दोस आर साउंड्स लाइक डू डर एंड डोस तो हियर टी एच इज नॉट यूज They use D in place of TH. तो उसी तरह उनका pronunciation भी जो sound होती है वो vary करती है. We use THE को हम pronounce करते हैं the, their, those and German people pronounce the, der and those. तो ये variation जो होता है phonemes में वो vary करता है. हर लैंग्वेज में इसी तरह जापानीज लैंग्वेज में एल के एल लेटर नहीं होता एल का प्रोनंसिएशन नहीं होता एल को वो रा प्रोनंसिएट करते हैं मींस व्हेन वी सेड लव दे सेड रव रव करते हैं आर ए यूज करते हैं लव एल ओ वी लव को वो प्रोनाउंस करते हैं रव आर ए वी रव इसी तरह मीन्स लिखेंगे तो लव लेकिन प्रोनंशिएट करेंगे या साउंड जो निकलेगी मुंह से वो राव निकलेगी इंग्लिश में हम एल ही कहते हैं और हिंदी में भी एल कहते हैं इंग्लिश में जैसे लव है तो वही राव जापानीज में हिंदी में लट्टू कहा गया तो जापानीज में उसी को वो रट्टू बोलेंगे हिंदी में 11 वोवल्स एंड 35 कंसोनेंट्स हैं तो ये सभी स्पीच साउंड्स बनाते हैं तो ये फोन मींस फोनीम्स है ये दे आर ऑल टुगेदर 516 एंड 314 मींस 46 जो है टोटल स्पीच साउंड्स हैं इन हिंदी एंड 31 है इंग्लिश में बट डिफरेंट कॉम्बिनेशंस के साथ जैसे कि यहाँ पे टीएच बना दिया कॉम्बिनेशन इसी तरह हम दूसरे सीएच और दूसरे भी कॉम्बिनेशन बनाकर 44 बन जाते हैं फोनीम्स इंग्लिश में टोटल और पर हर लैंग्वेज के अपने अपने नंबर ऑफ फोनीम्स होते हैं और वोवेल्स भी अलग होते हैं फोनीम्स भी अलग अलग होते हैं तो इस तरह फोनीम्स में वोवेल एंड कॉन्सोनेंट्स टुगेदर मेक द फोनीम्स और स्पीच साउंड बनाते हैं और ये वेरी करता है हर लैंग्वेज में तो ये जो इसी में से एटिक और एमिक जो है केनेथ पाइक ने ये दो टर्म्स लिए एमिक एंड एटिक और उसी को मार्विन हैरिस ने अपने थ्योरी ऑफ कल्चरल मटेरियलिज्म में और ये एंथ्रोपोलॉजिकल रिसर्चेस में यूज किया एमिक एंड एटिक अप्रोच इस्तेमाल किया हियर इज कंपैरिजन ऑफ एमिक एंड एटिक अप्रोच एमिक अकॉर्डिंग टू पाइक एमिक इज स्ट्रक्चरल इट रिफ्लेक्ट्स द इंटरनल स्ट्रक्चरल रिलेशनशिप फाउंड इन स्पेसिफिक कल्चरल सिस्टम्स तो जो इंटरनल सोशल स्ट्रक्चर के जो भी स्पेसिफिक उनके जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो जो एमिक होता है वो शो करता है रिफ्लेक्ट करता है एंड इट डिस्कवर्स द मीनिंगफुल स्ट्रक्चर ऑफ स्पेसिफिक कल्चर तो एमिक अप्रोच की मदद से हम मीनिंगफुल स्ट्रक्चर जो है किसी भी स्पेसिफिक कल्चर के हम डिस्कवर कर सकते हैं एंड इट इज एसेंशियल टू नो द एक्टर्स फीलिंग एंड पर्पस एंड मीनिंग रिगार्डिंग द कल्चर तो अकॉर्डिंग टू पाइक एक्टर्स की फीलिंग जो नेटिव्स हैं उनकी फीलिंग्स या उनके पर्पस जो मीनिंग है किसी भी कल्चर इवेंट्स के पीछे उसको जानना बहुत जरूरी है ऐसा मानना था पाइक का एंड अकॉर्डिंग टू पाइक एटिक इज द हैंडमेडन ऑफ एमिक्स एंड ही सेड दैट एटिक इज नॉन स्ट्रक्चरल इट हैज नो स्ट्रक्चर एंड ये आउटसाइडर अप्रोच होता है ये ऑब्जर्वर बेस्ड होता है एटिक ये एक्टर बेस्ड नहीं होता है एंड एमिक इज एक्टर बेस्ड एंड इट गिव्स अ इंटरनल स्ट्रक्चरल रिलेशनशिप शो करता है इट गिव इट रिफ्लेक्ट्स While the attic is non-structured, it is classificatory. It provides a set of data classifying all data into a single system. ये universal होता है. तो
इस तरह जो एटिक होता है और वो इंटरनल फीलिंग्स या जो नेटिव पीपल्स के इनर फीलिंग्स को नहीं हम पा सकते हैं विद द एटिक अप्रोच, इट इज नॉन स्ट्रक्चरल. हैरिस फेवर्स एटिक्स ओवर एमिक्स बिकॉज ही सेड दैट ह्यूमन माइंड इज नॉन कंसिस्टेंट एंड नॉन कॉन्स्टेंट एंड इनर साइकोलॉजिकल स्टेट्स आर पुअर एंड अनरिलायबल गाइड्स. तो किसी भी व्यक्ति की जो इनर साइकोलॉजिकल स्टेट्स होती हैं वो उन पर रिलाई नहीं करना चाहिए डेटा के लिए, और वो चेंज हो सकते हैं. मीन्स एक जैसा नहीं रहता ह्यूमन माइंड, हमेशा उनकी जो इनर साइकोलॉजिकल स्टेट्स होती हैं वो कॉन्स्टेंट नहीं होते हैं. समटाइम्स ह्यूमन थॉट इज रेशनल एंड लॉजिकल, कभी वो रेशनल सोचते हैं, लॉजिकल थिंकिंग होती है, एंड समटाइम्स देयर थिंकिंग इज इरेशनल और इलॉजिकल. एंड समटाइम्स ह्यूमन थॉट इज एट प्री कॉन्शियस स्टेज, समटाइम्स एट कॉन्शियस एंड समटाइम्स एट अनकॉन्शियस लेवल्स. तो इतना सारा फ्लक्चुएशन होता है ह्यूमन माइंड के स्टेजेस में. दैट्स व्हाई इन हैरिस फेवर्स एटिक ओवर एमिक, मींस जो एंथ्रोपोलॉजिस्ट है उसको खुद अपने ऑब्जर्वेशन के आधार पर ही डेटा कलेक्ट करना चाहिए, नॉट ऑन द बेसिस ऑफ द नेटिव पीपल, बिकॉज नेटिव देमसेल्फ डू नॉट नो द रीजन और द मीनिंग बिहाइंड देयर एक्शंस. और उनके जो कल्चर की जो डिफरेंट मीन्स वो खुद सिंबल्स की मीनिंग नहीं जानते अपने कल्चर की, ऐसा मानना था हैरिस का. और इसीलिए उन्होंने एटिक्स को एमिक के ऊपर ज़्यादा तवज्जो दी, उन्होंने प्रिफर किया एटिक को बजाय एमिक के. एटिक एथनोग्राफी इज अ कॉर्पस ऑफ प्रोटेक्शन अबाउट पीपल्स बिहेवियर एंड ही सेड दैट एमिक एटिक इज साइंटिफिक, इट इज नोमोथेटिक, इट गिव्स लॉ, इट डिस्कवर्स लॉ. It is materialistic, material based होता है, and general and universal, and it is actual behavior of human being. तो real में जैसा उनका behavior होता है वो होता है ethic, जबकि emic को उन्होंने माना. emic is unscientific, ideographic, idealistic and particularistic. ये universal नहीं है, particular societies में उनका अपना अपना अलग अलग feelings हो सकती हैं, अपने अपने नेचर मीन्स कल्चर का डिफर कर सकता है. और आइडियलिस्टिक होता है, एडियोग्राफिक होता है. तो यहाँ पर साइंटिफिक अप्रोच नहीं होता, सिर्फ एक आइडियल बिहेवियर को ही हम फॉलो करते हैं कि ऐसा होना चाहिए, पर एक्चुअल बिहेवियर कुछ और होता है. यहाँ पर फॉर्मल हो सकता है बिहेवियर, आइडियल होगा लेकिन एक्चुअल नहीं होगा, ऐसा मानना था हैरिस का. एंड ही सेड दैट हियर The lack of scientific purity is found because here actors are involved. Means actors की feelings, actors का involvement हम use करते हैं एमिक approach में. जो researcher होता है या anthropologist होता है उसका खुद का कोई उसमें नहीं होता interference. How the actors or the natives feel about their own culture, और उसी को लिखने की कोशिश करता है या इंटरप्रेट करने की कोशिश करता है एंथ्रोपोलॉजिस्ट. और उसमें भी लैंग्वेज की वजह से जो है वेरिएशन आ सकता है या उसके इंटरप्रिटेशन में कुछ फॉल्ट हो सकता है. तो इसीलिए उन्होंने एमिक अप्रोच को क्रिटिसाइज करते हुए एटिक को ज़्यादा फेवर किया. एंड ही सेड दैट इट्स इम्पॉसिबल टू नो द इनर साइकोलॉजिकल स्टेट्स ऑफ एक्टर बाय एन ऑब्जर्वर. तो किसी भी ऑब्जर्वर या एंथ्रोपोलॉजिस्ट के द्वारा, रिसर्चर के द्वारा, जो एक्टर है मीन्स जो नेटिव पीपल्स हैं उनके द्वारा जो भी रिचुअल्स या परफॉर्मेंसेस की जा रही हैं उसमें उनकी इनर साइकोलॉजिकल स्टेट्स क्या हैं, ये जानना किसी भी रिसर्चर या ऑब्जर्वर के लिए बहुत ही कठिन है और इम्पॉसिबल है, नहीं हो सकता. वो नहीं जान सकता उनकी इनर साइकोलॉजिकल स्टेट्स, वो कितना भी जानने की कोशिश करे. तो कुछ हद तक हम करते हैं, पर फुल जो उनकी अंदर की क्या फीलिंग्स है. और कई बार वो जो हम एमिक अप्रोच के साथ जब रिसर्च करते हैं तो कई बार जो रिस्पोंडेंट्स होते हैं, जो नेटिव्स होते हैं, वो फॉर्मल बिहेवियर करते हैं, मीन्स एक्चुअल बिहेवियर को नहीं शो करते हैं, और कई बार कई चीज़ें वो हमसे छुपाते हैं. तो इस तरह जो इनर साइकोलॉजिकल स्टेट्स है वो बाहर नहीं आ पाता. और तो इसलिए यहाँ पर लैक ऑफ साइंटिफिक प्योरिटी होती है. एंड हियर क्योंकि विजिबल बिहेवियर जो भी कुछ दिखाई देता है रिसर्चर को, एज सच उन्होंने कहा कि ऑब्जर्वेशन ओरिएंटेड रिसर्च होना चाहिए. और नोमोथेटिक मटेरियलिस्टिक होता है, साइंटिफिक होता है, पॉजिटिविस्ट अप्रोच था यहाँ पर हैरिस का. एटिक को उन्होंने पॉजिटिविस्ट माना और एमिक को उन्होंने इम्पेरिकल या अनसाइंटिफिक अप्रोच माना. एटियोग्राफिक या डिस्क्रिप्टिव अप्रोच में एमिक आता है. तो इस तरह उन्होंने कंपैरिजन किया दोनों अप्रोचेस का.
And informants provide both ethic and image information. तो जब भी हम किसी भी फील्ड एरिया में जाते हैं तो वहाँ जो इन्फॉर्मेंट्स होते हैं उस विलेज के जो पढ़े लिखे लोग जो हमें इन्फॉर्मेशन देते हैं वो दोनों तरीके की इन्फॉर्मेशन देते हैं. देखिए वो टाइप ऑफ इन्फॉर्मेशन जिसमें कि एटिक भी होता है और एनिक भी होता है, मीन्स उनकी खुद की निगाह से वो कैसा देखते हैं किसी भी समाज को, उस पर्टिकुलर सोसाइटी को, और वहाँ के लोगों के द्वारा जो फीलिंग्स हैं उसको भी वो बताते हैं. हिस्टोरिकल एथनोग्राफी आर मोस्ट बेस्ड ऑन एमिक अप्रोच. तो जो हमारी जो ट्रेडिशनल हिस्टोरिकल एथनोग्राफी एंथ्रोपोलॉजी में है वो ज़्यादातर एमिक अप्रोच पर बेस्ड है. तो जो अर्ली एंथ्रोपोलॉजिस्ट थे एमिक को ज़्यादा फेवर करते हैं, जिसमें कि आप फ्रेंच बोआस को मान ले लीजिए या मेलिनोव्स्की का जो कॉन्सेप्ट था एमिक का ही था, क्योंकि उन्होंने लैंग्वेज को सीखा इसी के लिए, क्योंकि उन्होंने नेटिव व्यू पॉइंट को जानना बहुत जरूरी है किसी भी एंथ्रोपोलॉजिकल फील्ड वर्क में, और इसीलिए उन्होंने लैंग्वेज की स्टडी की, नेटिव लैंग्वेज की, फॉर गेटिंग द नेटिव व्यू पॉइंट. और ये जो बेस्ड था, दिस आइडिया वॉज बेस्ड ऑन एमिक अप्रोच. तो एमिक अप्रोच पर हिस्टोरिकल एथनोग्राफी ज़्यादा बेस्ड थी. एलिस्टिंग ह्यूरिस्टिक्स ये जो कॉन्सेप्ट था इट वॉज गिवन बाई Doina Armetz and Zerald Williams in 1963 in article Tangipa Medicine, the Curer, proposed that this method to educate the informants for maximum use of emic ethnography. तो उन्होंने ये eliciting heuristics एक method propose किया कि जो हम emic ethnography करने जाते हैं तो हम informants को ज़्यादा से ज़्यादा educate कर सकें, जिससे कि वो हमें emic ethnography करने में help कर सके. Both emic and ethic can be studied cross-culturally. दोनों को ही cross-culturally study किया सकता है. Other anthropologists also worked on this emic and ethic. Floyd Lounsbury in 1965, he said that kin ties were composite of both ethic and emic. जिसमें कि mating, reproduction, genealogical relationship ethic होते हैं and mating through marriage is emic. इसी तरह Murdoch ने 1949 में he described family as an on the emic and ethic basis. And socially approved sexual relationship between the mated pair. तो socially approved sexual relationship है between the mated pair. ये जो है क्या हो गया, इसमें एमिक और एटिक दोनों बेसिस होती हैं और उसी के आधार पर फैमिली का जन्म होता है. तो बुडेनो ने भी बताया 1964 में कि ओनली एटिक बेसिस इज अप्लाइड ऑन किनशिप स्टडीज. Snyder and John Beattie, there must be, उन्होंने 1964-1965 में बताया कि there must be cross-culturally valid emic definition of kinship distinct from the biological genealogy. Beattie in 1965 said that kinship is all about the social relationship. Social relationship के आधार पर kinship होता है जो कि emic based होता है. Harold Conklin in 1964 he gave the idea that there are three criteria for the evolution of ethnographic statements. First is appropriateness of the anticipation, second is replicability of the testability, and third is economy. तो ये जो है सारा इन्होंने बताया, different anthropologists ने emic analytic approach पे काम किया. Thank you very much for watching this video. Please like, share and subscribe.